तो गाइस मैंने ऑर्डर किया स्टील बर्ड का फेस शील्ड और गॉगल्स, और देखेंगे गाइस कैसे निकल गया था। तो चलो फटाक से ओपन कर लेते हैं। तो गाइस ऐसे कुछ ये निकल के आते हैं फेस शील्ड और गॉगल्स। तो गाइस ये पीछे से हॉलो ही है, कुछ सॉलिड बिल्ड नहीं है, बट हाँ 899 रुपए के हिसाब से जस्टिफाइड। और यहाँ फोमिंग बहुत अच्छी की है, तो पहनने में काफी कंफर्ट देते हैं। और गाइस गजब की बात ये है कि ये डिटैचेबल हैं, तो ऐसे आप इनको अलग कर सकते हो, और आप सिर्फ गॉगल यूज करना चाहते हो तो कर सकते हो। और गाइस वैसे मैंने इसके ट्रांसपेरेंट वाले गॉगल मंगाए हुए हैं, तो गाइस उसको हम शील्ड के साथ पेयर करेंगे आने वाले टाइम में। और गाइस ये जो फेस शील्ड और गॉगल्स का सेटअप है, ये हाफ फेस हेलमेट के साथ बहुत अच्छा जाता है, तो हाफ फेस हेलमेट मैं जल्दी परचेस करूंगा और उसके साथ यूज करेंगे। और जब तक गाइस मैं हाफ फेस हेलमेट लाता हूं आने वाले वीडियोस में, तब तक आप सब्सक्राइब करके जाओ। तो चलो बाय।